प्राय का आशय होता है बदले में आने वाला। जहाँ पर दो शब्द के अर्थ में समानता होती है वे शब्द एक दूसरे के प्राय कहलाते हैं। भाषा कोई भी हो यदि वह समर्थ है तो उसमें एक ही भाषा और वस्तु के लिए अनेक नाम या शब्द होते हैं। भाषा की समृद्धता शब्दों की विविधता और एक ही भाव या वस्तु के लिए शब्दगत पृथकता को सूचित करती है। वस्तु अथवा भाववादी के निमित्त प्रायः इन्हीं अनेक नामों को पर्यायवाची के नाम से जाना जाता है। पर्यायवाची शब्द के प्रति शब्द के नाम से भी जाना जाता है। हिंदी के पर्यायवाची शब्द प्रायः संस्कृत के तत्सम शब्द हैं जिन्हें हिंदी भाषा ने यथावत ग्रहण कर लिया है। हाँ, यह सही है कि इन शब्दों का प्रयोग सभी स्थलों पर सही नहीं बैठता। प्रत्येक शब्द की महत्ता विषय और स्थान के अनुसार होती है। वाक्य में कहीं कोई शब्द अच्छा बैठता है तो कहीं कहीं कोई। अर्थ की दृष्टि से शब्द के अनेक रूप हैं, जैसे पर्यायवाची शब्द, युग्म शब्द, एकार्थक शब्द, विपरीतार्थक शब्द, समुच्चयोरी प्रत्यय और शब्द इत्यादि। कतिपय शब्द और एवं उसके प्राय रूप। अंक का पर्यायवाची होता है अक्षर, नाटक, चिन्ह, सर्ग, हृदय, गोद, संख्या। अवनति, पतन, क्षय, हास्य, अपकर्ष, अध: पतन, गिरावट और झुकाव। अपमान, अवमान, अनादर, बेइज्जती, तिरस्कार, उपेक्षा, निरादर। अंधकार, तम, तिमिर, अंधियारा, तमश, अंधेरा, तमिस्त्र। अमृत, अमीय, सुधा, मधु, सोम, अमी, पीयूष, जीवनोदक, सुरभोग। अग्नि, आग, वहीन, पावक, अनल, धूमकेतु, किसान, कृष्ण, सानु, दौ, दाहन, ज्वाला, वैष्णव, वानर और हुताशन। अचल, शैल, नग, गिरी, महीधर, पर्वत, शीत, स्थिर, दृढ़। अतिथि, पाहुन, मेहमान, आंगतुक, पाहुना, अभ्यागत। अरण्य, विपिन, अटवी, कानन, वन, जंगल, कांतार। अनुपम, अनोखा, अपूर्व, अद्भुत, अनूठा, अतुल्य, अद्वितीय, अन्यन। अश्व, बाजी, हय, घोटक, संदेह, तुरंग, रविपुत्र, घोड़ा। असुर, दानव, दनुज, निशाचर, राक्षस, रजनीचर, निशिचर, देवारी, इंद्रारी, यातुधान। अभिमान, घमंड, अहम, घमंड, गर्व, दर्प, मंद, अहंकार, दंभ। अध्यापक, गुरु, आचार्य, शिक्षक, व्याख्याता, उपाध्याय। अध्यापिका, आचार्या, शिक्षिका, अध्यापयत्री। अकाल, अनावृष्टि, सूखा, दुर्भिक्ष, दुष्काल। अभिप्राय, प्रायोजन, आशय, उद्देश्य, मंत्व, तात्पर्य, मनसा। अखंड, पूर्ण, अभिव्यक्त, समग्र, सारा, पूरा, समूचा। अर्जुन, पार्थ, भारत, गुडाकेश, गांडीवधारी, धनंजय, कौंतेय। अधिकार, शक्ति, सामर्थ्य, क्षमता, दावा, हक, स्वत्व। अज्ञानी, मूर्ख, मूढ़, अनजान, अनभिज्ञ, जड़, अल्पमति। अमर, अमृत्य, नृत्य, नित्य, अनस्वर, अच्छ, मृत्युंजय, कालातीत। अनिवार्य, आवश्यक, जरूरी, अपरिहार, बाध्यकर। अनुरोध, प्रार्थना, याचना, अभ्यार्थना। विनती, निवेदन, असभ्य, बर्बर, गंवार, अशिष्ट, दुःशील। आकाश, अंबर, व्योम, गगन, नभ, अनंत, शून्य, अंतरिक्ष। आंसू, अश्रु, नयन नीर, नयन जल, नेत्रवारी, नेत्र नीर। आदरणीय, पूज्य, पूजनीय, माननीय, मान्यवर, सामान्य। आकर्षक, मनोज्ञ, मंजुल, मनोहर, मोहक, चारु। आकाशगंगा, मंदाकिनी, सूर्यनदी,
नवगंगा, स्वर्ग नदी, आयुष्मान, चिरायु, सतायु, दीर्घायु, दीर्घजीवी, चिरंजीवी, आदित्व, आदित्य, दिनकर, दिवाकर, सूर्य, प्रभाकर, भास्कर, रवि, भानु, प्रचांशु, आँख, दृग, लोचन, नेत्र, दृष्टि, नयन, अच्छी, चक्षु, अम्बक, विलोचन, आम, रसाल, सहकार, अमृत फल, पीकवल्लभ, आम्र, पीयम्बु, पीकप्रिय, पीकबंधु, आज्ञा, अनुमति, स्वीकृति, मंजूरी, सहमति, इजाजत। धन्यवाद।